आज हम लेके आ गए हैं कीबोर्ड जो कि दिखने में बहुत ही अच्छी है और बहुत ही सस्ता और बहुत ही अच्छा, मतलब कि कम बजट में अच्छा प्रोडक्ट। तो आप लोगों को हम पूरा अनबॉक्सिंग करके आप लोगों को दिखाते हैं कि ये कैसा लगता है। ये जो है क्वांटम कंपनी का है, जो कि दिखने में बाहर से तो बहुत अच्छा लग रहा है। देखते हैं अंदर क्या मिलता है इसके। तो गाइस जब इसको हम ओपन करते हैं गाइस, आप लोग देख सकते हैं क्वांटम कंपनी का है, जो कि हमको 250 रुपये का मिला है बाज़ार में। तो आप लोगों को दिखाते हैं एकदम पास। तो गाइस हम आपको बाहर से दिखाते हैं कि बाहर से किस प्रकार से कीबोर्ड दिखाई देता है। और इसके जो है पीछे के साइड में दो जो है स्टैंड दिए हुए हैं, जो कि आप इसको ओपन करके इजीली जो है इस पर रख करके अपना काम कर सकते हैं। तो गाइस आप लोगों को हम इसका बॉक्स दिखाते हैं, जो कि तो गाइस ये बॉक्स आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। आपको इसके बॉक्स का ये नंबर दिखाई दे होगा QHM7403D। तो आप लोग भी ये ले सकते हैं, बहुत ही सस्ता, बहुत ही अच्छा। अभी मैंने इसको लिया है। लोगों को स्टार्टिंग में टाइपिंग सीखनी है तो आप लोग इसको ले करके टाइपिंग सीख सकते हैं। गाइस हमने जो है टाइपिंग मास्टर ऐप से डाउनलोड किया हुआ है, इस पर जो है बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। तो अभी हम जो है आज ही स्टार्ट किए हैं, तो आप लोगों को हम सोचे कि इसका फुल रिव्यू दे देते हैं कि ये कैसे चलता है। आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। आप लोगों को हमने दिखाया है पूरा कीबोर्ड, जो कि बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। इसकी वजह से आप लोगों को हमने दिखाया, क्योंकि ये जो है बहुत ही सस्ते दामों में और बहुत अच्छा कीबोर्ड है। आप लोगों को भी ख़रीदना चाहिए। ये कीबोर्ड बहुत ही स्मूथली चलता है, पहली बात। और दूसरी बात ये जो है हमको लो बजट में मिल गया, इस वजह से हमने इसको परचेज़ किया। ये जो है हमने बाज़ार से खरीद लिया, वैसे भी जो है ये मार्केट में जो है सस्ती मिलेगी आपको। और अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो वहाँ पे आप लोगों को ये महंगी मिलेगी।